एक घने जंगल में जानवरों की दुनिया खौफ के साए में जीती थी। जंगल के राजा शेर शेरा का नाम सुनकर ही सब डर जाते थे। उसकी एक दहाड़ से पूरा जंगल थर्रा उठता था। इसी जंगल में एक छोटी मादा खरगोश चिक्की रहती थी। उसका कोई भाई नहीं था और ये बात उसे हमेशा उदास करती थी। रक्षाबंधन का दिन था। सभी बहनें अपने भाइयों को राखी बांध रही थी और भाई उनकी रक्षा करने का वादा कर रहे थे। आज सब कितने खुश हैं। सब बहनें अपने भाइयों को राखी बांध रही है। काश मेरा भी कोई भाई ऐसा ही होता जिसे मैं राखी बांधती और वो मेरी रक्षा करने का मुझसे वादा करता, लेकिन मेरा कोई भाई नहीं है। तभी वहाँ पर एक हिरन आ जाता है। क्या हुआ, तुम इतनी उदास क्यों हो? क्या बताऊं हिरन बहन, आज रक्षाबंधन है। सभी बहनें अपने भाइयों को राखी बांध रही है। मुझे भी राखी बांधना है, लेकिन मेरा कोई भाई नहीं है। मेरा भी मन राखी बांधने का होता है, लेकिन मेरा भी कोई भाई नहीं है। हम कर भी क्या सकते हैं? ये कहकर हिरन वहाँ से चली जाती है। तभी अचानक एक जोरदार दहाड़ ने पूरे जंगल को हिला दिया। चिक्की ने देखा सामने से शेरा आ रहा था। शेरा को देखकर सभी जानवर अपने अपने घरों में छुप गए। तू यहाँ क्यों बैठी है? क्या तुझे अपनी जान प्यारी नहीं? क्या तू मेरे शिकार बनने का इंतजार कर रही है? मैं आपकी ताकत से डरती हूँ, बहुत डरती हूँ, लेकिन आज रक्षाबंधन है। ये भाई बहन के पवित्र रिश्ते का त्योहार है। मेरा भाई नहीं है, इसलिए मैं यहाँ बैठी थी अकेली और सोच रही थी कि काश मेरा भी कोई भाई होता। चिक्की ने शेरा को थोड़ी देर देखा और फिर कहा, आज रक्षाबंधन है, मेरा तो कोई भाई नहीं है। क्या मैं आपको ही राखी बांधूं और आपको ही अपना भैया बना लूं? क्या बोल रही है तू? शायद तुझे पता नहीं है कि मैं कौन हूँ। मैं इस जंगल का राजा हूँ। मेरी ताकत ही मेरा सब कुछ है। मुझे किसी रिश्ते की कोई जरूरत नहीं है। मेरे पास प्यार के लिए वक्त नहीं है। भाग यहाँ से, इससे पहले कि मेरा मन बदल जाए और मैं तुझे मार कर खा लूं। नहीं महाराज, ताकत सिर्फ डर पैदा करती है, लेकिन रिश्ते प्यार और सम्मान देते हैं। इस राखी में धागे नहीं बल्कि विश्वास और प्यार है। मुझे पता है कि आप अंदर से बहुत अकेले हैं। इस जंगल में हर कोई आपसे डरता है और कोई आपसे प्यार नहीं करता। चिक्की के इन सीधे और सच्चे शब्दों ने शेरा को हैरान कर दिया। उसने पहली बार किसी जानवर की आंखों में डर के बजाय उसके प्रति प्रेम देखा था। इस जंगल में हर कोई मेरे से डरता है और सभी जानवर मेरे से नफरत करते हैं, लेकिन आज पहली बार किसी ने मुझसे इतने प्यार से बात की है। बांध बहन मुझे राखी और बना ले अपना भाई, जिससे मुझे भी अपनी बहन मिल जाएगी। चिक्की ने डरते हुए लेकिन खुशी के साथ अपनी छोटी सी राखी शेरा के विशाल पंजे पर बांध दी। शेरा ने उस राखी को देखा और मन ही मन मुस्कुराने लगा। आज से इस जंगल में कोई तुम्हें छूने की हिम्मत नहीं करेगा। अब से मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ मेरी बहन। अगर तुझे कोई भी परेशान करे तो मुझे बताना। मैं तेरी रक्षा करने के लिए हमेशा तैयार रहूंगा। धन्यवाद, आपने मुझे अपनी बहन मान लिया। हाँ जरूर भैया, जब भी मुझे आपकी जरूरत होगी तब मैं आपको बुला लूंगी। चिक्की और शेरा अब दोनों भाई बहन बन चुके थे। दोनों एक साथ जंगल में घूमते थे। दोनों ही साथ नदी में पानी पीने जाते। बहन, तेरे से मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। जब से तू मेरी बहन बनी है तब से शायद मैंने जीना सीख लिया है। भाई, मुझे भी आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा है। तभी वहाँ पर दो हिरन आ जाते हैं। देखो हिरन बहन, चिक्की ने तो शेरा को ही अपना भाई बना लिया है। उसे डर नहीं लगता क्या शेरा से? नहीं लगता होगा,
तभी तो उसने उसे अपना भैया बनाया है। और डर भी क्यों लगेगा जब शेरा ही उसके साथ है, जिससे सब डरते हैं। बात तो तुमने सही कही है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और एक शिकारी जंगल में आया। उसके पास एक जाल और एक बड़ी बंदूक थी। उसने जाल बिछाकर चिक्की को फंसा लिया। चिक्की डर के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगी, भाई शेरा, मुझे बचाओ, भाई शेरा। तो अच्छा, तेरा भाई तुझे बचाने आएगा। चल बुला अपने भाई को, मैं भी देखता हूँ तेरा भाई तुझे कैसे बचाता है मेरे से। शेरा ने जैसे ही अपनी बहन की आवाज सुनी, वो पूरी ताकत से दहाड़ा। उसकी दहाड़ से पूरा जंगल गूंज उठा। वो जल्दी से चिक्की के पास पहुंचा। मेरी बहन को छोड़ दो। शिकारी शेरा को देखकर इतना डर गया कि उसने बंदूक फेंक दी और अपनी जान बचाकर भाग गया। फिर शेरा ने चिक्की को आजाद किया। भाई, तुमने मुझे बचा लिया। मैंने तुमसे वादा किया था, अब कोई भी तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा, कोई भी नहीं। चिक्की और शेरा में भाई बहन का रिश्ता और भी गहरा हो चुका था। चिक्की जब भी खतरे में होती, शेरा उसे तुरंत बचाने आ जाता। चिक्की भी बहुत खुश थी क्योंकि उसे एक भाई मिल गया था जो उसकी रक्षा करता था।